अरे ये क्या हो गया? यहाँ पर इतना सारा गाड़ी टंगा हुआ है। नो नो, इतना सारा गाड़ी किसने लटकाया है? अरे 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 ये क्या? यहाँ पर तो सुपरमैन है। अरे अरे सुपरमैन। यहाँ पर स्पाइडरमैन है। नो नो नो, ये क्या? ये तो चिंटी की बेटी है। अरे ये तो भूतिया चुड़ैल। अरे अरे ये क्या हो गया? चुड़ैल तो चिंटी के ऊपर बैठ चुकी है। नो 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 नो, ये क्या हो गया? इसे भगाना होगा। अरे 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 चल चल, हम हाथ की मदद लेते हैं। अरे वाह, हमें हाथ मिल गया। वाह, हम मारेंगे चुड़ैल को। मारो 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 मारो। अरे वाह, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। चलो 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 चिंटी, तुम खड़ी हो जाओ, तुम्हें यहीं पर रहना। अरे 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 ये क्या? यहाँ पर तो छत पे ट्रेन का बोगीला आया है। ये तो कैप्टन अमेरिका है। ओ नो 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 नो, कैप्टन अमेरिका को भगाना होगा यहाँ से। चलो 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 चलो, हम इसे नीचे नमा लेते हैं नीचे। अरे वाह, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। अरे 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 कैप्टन अमेरिका को भी मारना होगा इस हाथ से। चलो हम मारते। अरे वाह, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। चलो भागो भागो भागो, तुम भी भागो चुड़ैल, तुम भी भागो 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 भागो। अरे वाह, बहुत। अरे अरे ये क्या हो गया? यहाँ पर इतना सारा गाड़ी टंगा हुआ है। नो नो, इतना सारा गाड़ी किसने लटकाया है? अरे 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 ये क्या? यहाँ पर तो सुपरमैन है। अरे अरे सुपरमैन, और यहाँ पर स्पाइडरमैन है। नो नो नो, ये इन लोगों ने गाड़ी को लटकाया है, इतना गाड़ी को। अरे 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 ये क्या? यहाँ पर इतना सारा गाड़ी है। अरे अरे यहाँ पर तो हल्क है और इस गाड़ी पे बैठा हुआ है। लगता है इसका ये गाड़ी पे कब्जा कर लिया है। अरे अरे यहाँ पर तो एलिफेंट का बच्चा भी है। ओ नो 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 नो, ये कैसे चिल्ला रहा है? अरे यहाँ पर ग्लेरी भी है। ओ नो नो, ये डम्पर। अरे भाई साहब, इतना बड़ा डम्पर को लटका दिया है, पुलिस कार को लटका दिया है, ट्रेन को भी। ओ नो नो, गिलहरी भी है। अरे चिंटू, तुम यहाँ पर कैसे आ गए? अरे अरे अरे, तुम्हारी मम्मी यहाँ पर घर पे है और तुम यहाँ पर लटके हुए हो। अरे अरे अरे, चलो चलो, तुम्हें भी बचाना होगा। अरे ट्रैक्टर, महिंद्रा ट्रैक्टर भी है। नो नो नो, ये क्या हो गया? यहाँ पर बतख भी है। अरे भाई साहब, ये क्या हो गया? यहाँ पर सारा गाड़ी को किसने लटका दिया है? यहाँ पर बतख भी है, कैसे चिल्ला रही है बतख। अरे अरे, ये तो सीएनजी ऑटो रिक्शा भी है। अरे वाह, कितना प्यारा है, कितना शानदार, कितना शानदार है ट्रैक्टर। वाह, कितना प्यारा ट्रैक्टर है, रेड एंड ग्रीन कलर का है। वाह। अरे अरे, घोड़ा कहाँ पर चिल्ला रहा है? अरे भाई साहब, यहाँ तो घोड़ा है, ये भी चिल्ला रहा है। अरे अरे, इसे बचाना होगा। कोई बात नहीं, एलिफेंट भी है तो भी। अरे अरे, ये तो एलिफेंट, बड़ा वाला एलिफेंट है। वाह, कितना प्यारा है। अरे रिमोट कंट्रोल कार भी है। वाह बच्चों। अरे बेबी, तुम रो क्यों रही हो? तुम्हें भी नीचे नमाएंगे, कोई बात नहीं। अरे अरे ये क्या? यहाँ पर तो स्कूटर वाला गुड्डा है। वाह, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। हेलीकॉप्टर भी है। नो नो, क्या हो गया? ट्रेन। वाह, अरे अरे अरे, एक तो ट्रेन भी ले आया है बैटरी से। अरे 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 अरे, घोड़ा गाड़ी भी है अंदर। कोई बात नहीं, हम सबको नीचे नमाएंगे। अरे वाह, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, कितना अच्छा अच्छा गाड़ी है। वाह। अरे अरे अरे, इन लोगों को मारना होगा गोली लेकर के। अरे स्पाइडरमैन तुम्हें भी मारेंगे और सुपरमैन तुम्हें भी, और हल्क तुम्हें भी मारेंगे हम। इसके लिए हम पहले गोली को जांच करना होगा। गोली कहाँ पर है? अरे अरे अरे, गोली यहाँ पर है। अरे अरे, कैंची कहाँ पर है? हम इसे काट के नीचे नमाने वाले हैं। अरे वाह, चिंटू की मम्मी के पास कैंची है, कोई बात नहीं है, हम इसे काट के नीचे नमाएंगे, गोली को नीचे गिराएंगे। 1 2 3। वाह, कितना प्यारा सा गाड़ी है। गोली है। नो नो नो, यहाँ पर रस्सी है, इसे खोल के हटाना होगा। 1 2 3 4 5, हो गया तू गायब। वाह, चलो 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 चलो, हम पहले सुपरमैन को मारेंगे। नीचे गिरो नीचे गिरो। अरे वाह, बहुत बढ़िया बहुत। स्पाइडरमैन को, अरे वाह, ये भी गिर गया। अरे वाह, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। सुपरमैन को भी मारेंगे। अरे वाह, हल्को ही मारो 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 मारो, सारे को नीचे गिरा दो। अरे वाह, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। अब सबको हम यहाँ से दूर ले जाएंगे। चलो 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 चलो, हम इन लोगों को पानी में डुबा देंगे। अरे वाह, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। और कहाँ पर है? ओ नो नो नो, चलो तुम भी आ जाओ तुम भी आ जाओ। अरे वाह, और कहाँ पर है सुपरमैन? यहाँ पर गिरा है तू, तुम्हें पानी में जाना चाहिए। अरे अरे अरे, चलो इन तीनों को हम पानी में ले चलते हैं। और 1 2 3। अरे वाह, बहुत अच्छा बहुत अच्छा। अरे अरे, सारा गाड़ी को हम अभी एक तरफ सारा गाड़ी को नीचे नमाने वाले हैं। चलो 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 चलो, एक तरफ से हम नीचे नमाएंगे। इस कैंची की मदद से हम सारा गाड़ी को काट के नीचे नमाएंगे। चलो चलो, पहले ट्रैक्टर की पारी है। 1 2 3। वाह, कितना प्यारा सा ट्रैक्टर है। उन्होंने इसका टायर टूटा हुआ है वो। अरे भाई साहब, क्या हो गया? हम सारा गाड़ी को कहाँ पर रखेंगे? चलो चलो चलो, हम यहाँ पर रख देते हैं। 1 2 3, यहाँ पर गाड़ी रखेंगे। अरे वाह, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। चल चल चल, हम ट्रेन को नमाएंगे। अरे अरे, तो ट्रेन टूट जाएगा नीचे गिरने से, हम इसे खोल के नीचे नमाएंगे। चलो हम खोलते हैं। हो वाह, खुल गया। वाह, चलो चलो, हम ट्रेन चला कर दिखाएंगे। ओहो, चलो
ट्रेन गाड़ी चलो छुक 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 छुक, चलो चलो चलो। कितना प्यारा सा ट्रेन है। चलो ट्रेन को हम यहाँ से ले चलते हैं। ट्रेन चलो फिर से। अरे वाह बहुत बढ़िया। ओहो हो ओ नो नो, ट्रेन पलट गई। ओहो चलो यहाँ पर हम ले आते हैं ट्रेन को, यहाँ पर रख देंगे। अरे वाह बहुत बढ़िया। अरे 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 यहाँ पर टोटो भी है। अरे भाई साहब यहाँ पर टोटो है, साथ ड्राइवर भी है। अरे अरे कितना प्यारा सा टोटो है। हम इसे भी काट के नीचे नमाएंगे। 1 2 3। वाह हम टोटो को नीचे नमा लिए। हे। चलो हम इसे यहीं पर रख देते हैं। यहाँ पर कितना प्यारा सा लग रहा है, कितना प्यारा ट्रैक्टर है, कितना शानदार इंजनदार है। ट्रेन भी है, हो जेसीबी भी है। अरे भाई साहब चल चल चलो हम पहले इस टोटो को नीचे नमाएंगे। हम इसे काटेंगे नहीं, इसे खोल के नमाएंगे। चलो खुल जा खुल जा खुल जा खुल जा। अरे वाह कितना प्यारा सा टोटो है। वाह चलो जाओ तुम यहाँ से, जाओ तुम मजा दो। अरे वाह बहुत बढ़िया। अरे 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 ट्रेन भी है। चलो चलो हम जेसीबी को नमाएंगे। इस कैंची के मदद से हम नीचे गिराने वाले हैं। चलो चलो 1 2 3। हो। अरे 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 ये क्या हो गया, ये नीचे नमते ही दोनों को मार दिया। तो बात नहीं, हम इसे ऊपर सुला देते हैं। तुम भी सो जाओ बगल में। चिंडी की बेटी वाह कितनी अच्छी है, कितनी प्यारी सी है। वाह कितना प्यारा शानदार इंजनदार ट्रेन जेसीबी है। चलो चलो हम जेसीबी को यहाँ से ले चलते हैं और यहाँ पर लगाएंगे। कितना प्यारा सा जेसीबी है। वाह हे। चलो कैंची की मदद से ऊपर और काटते हैं। अरे अरे घोड़ा गाड़ी छूट गया इधर। कितना प्यारा सा घोड़ा गाड़ी है। अरे अरे इसे भी नीचे नमाना होगा। चलो चलो हम इसे नीचे नमाते हैं। 1 2 3। कट जा कट जा कट जा। अरे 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 गिर गया घोड़ा गाड़ी, नीचे गिर गया। अरे अरे चलो घोड़ा गाड़ी चलो चलो चलो। वाह घोड़ा गाड़ी जा रहा है। चलो हम घोड़ा गाड़ी को यहाँ पर रख देते हैं। अरे वाह बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। वाह ट्रेन, अरे अरे ट्रेन कैसे फंस गई। अरे अरे चलो चलो हम ट्रेन को काट के नीचे नमाएंगे। 1 2 3 कर जा। वाह हे कितना प्यारा सा ट्रेन है, सबसे शानदार इंजनदार है। वाह बच्चों चलो हम ट्रेन को यहाँ पर लगा देते हैं, यहाँ पर लगाएंगे। अरे वाह कितना प्यारा सा ट्रेन है, इसका बोगी भी है कितना सारा। वाह चलो चलो किसी को नीचे और भी गाड़ी काटेंगे। अरे अरे ट्रैक्टर कैसे फंस चुका है यहाँ पर। अरे ट्रैक्टर भी लटका दिया है, हम ट्रैक्टर भी काटेंगे इस कैंची से। 1 2 3। ओ नो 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 ट्रैक्टर गिर। अरे सारे भाई साहब ये क्या हो गया, इसका ट्रैक्टर का ट्रॉली टूट गया। हम इसे जोड़ने वाले हैं। अरे जुड़ जा जुड़ जा जुड़ जा। अरे वाह बहुत बढ़िया। चलो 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 तुम यहीं पर रहना ट्रैक्टर, और कहीं मत जाना, यहाँ पर रहना, जेसीबी की रक्षा करना। वाह बहुत बढ़िया। चलो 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 और भी देखते हैं। अरे भाई साहब यहाँ पर जेसीबी भी, ये तो जेसीबी छोटा वाला जेसीबी है, कितना प्यारा सा जेसीबी है। वाह हम इसे भी नीचे नमाएंगे बच्चों। वाह 1 2 3 और यहाँ से फ्री। अरे भाई साहब ये तो टूट गया। ओ नो नो कोई बात नहीं है, हम ऐसे इसी से ले जाएंगे इसे। चलो चलो जेसीबी चलो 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 चलो। अरे ओ नो ये क्या हो गया, कोई बात नहीं तुम यहाँ पे रहना बड़े वाले जेसीबी के साथ। अरे वाह बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। अरे अरे यहाँ तो हेलीकॉप्टर भी है, कितना प्यारा सा हेलीकॉप्टर। ओ नो नो ये कैसे फंस चुका है यहाँ पर, किसने लटकाया। और भाई साहब ये क्या हो गया, इसे भी हम नीचे नमाएंगे। अरे अरे कैंची से काटेंगे इसे भी। कट जा। अरे अरे हेलीकॉप्टर गिर गया भाई साहब, ये क्या हो गया। अरे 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 ये तो उड़ने वाला हेलीकॉप्टर, हम भी उड़ाने वाले हैं। अरे वाह कितना प्यारा सा हेलीकॉप्टर उड़ भी रहा है। आओ बच्चों वीडियो को लाइक करो जल्दी से, चैनल सब्सक्राइब भी करो। अरे वाह बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। हम इसे नीचे नमाने वाले हेलीकॉप्टर को। अरे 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 हेलीकॉप्टर को हम यहाँ पर लैंड हो जा। अरे वाह बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। कितना सारा गाड़ी को हम बचा लिए और भी बहुत सारा गाड़ी को हम नीचे नमाने वाले हैं। चलो चलो वीडियो में एंड तक बने रहना। अरे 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 यहाँ पर स्कूल बस। अरे भाई साहब स्कूल भी इतना सारा बच्चा स्कूल जाने वाला था, स्कूल बस यहाँ पर लटक रहा है। अरे तो बहुत गलत हो गया स्कूल बस के साथ। हम इसे भी नीचे काट के नीचे नमाएंगे। ओ गिर जा। अरे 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 गिर गया, ये भी गिर गया भाई साहब, ये क्या हो गया। कितना भी स्कूल बस कितना शानदार कितना जानदार था। अरे वाह चलो चलो तुम पीछे चलो पीछे चलो पीछे चलो पीछे। अरे वाह यहीं पे रहना ठीक है। चलो चलो और देखते हैं यहाँ पर। अरे फंसा, ये क्या हो गया स्कूटर वाला गुड्डा, तुम यहाँ पर मत रहना, तुम्हें नीचे जाना है। चलो चलो हम इसे नीचे नमाएंगे, कैसे भी करके इसे काट के नीचे गिराने वाले हैं। चलो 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 काटेंगे, चलो काटते हैं। ओहो हो ये गिर गया, कितना प्यारा सा। अरे इसका टायर टूट गया। अरे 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 हाँ जुड़ गया जुड़ गया जुड़ गया। आहा तो इसका टायर जुड़ चुका है। चलो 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 इसका टायर भी घूमता है। अरे वाह बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया।
तुम यहीं पर रहना। स्कूटर वाले गुड्डे यहीं पर रहना, तुम बहुत अच्छे हो। अरे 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 ये क्या हो गया? यहाँ पर जहाज को किसने ले आया? तो जहाज पानी में रहता है, समुद्र पे। अरे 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 जहाज को किसने सूखे में लगा कर टांग दिया है? वो सारा सुपरमैन का काम था। अरे अरे इसे हम खोल के नीचे नमाएंगे आराम से, नहीं तो जहाज टूट सकता है। अरे अरे जहाज जन्म जानी चाहिए। अरे अरे बच गया भाई साहब, ये तो गिर जाता जहाज। चलो चलो हम जहाज को नीचे से ले चलते हैं। तुम यहीं पर रहना। अरे इधर घूमते, तुम यहीं पर रहना, ठीक है? ओके चलो और देखते हैं। हो अरे अरे बेबी रो रही है। नो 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 बेबी है ये तो। अरे भाई साहब कितनी प्यारी सी बेबी है, इसे भी नीचे नमाना होगा। चलो चलो हम इसे काट के नीचे गिरा देते हैं। 1 2 3। अरे कट जा। हो अरे अरे तो गिर गई नीचे, कोई बात नहीं, हम इसे चिंटी के घर में दे देते हैं। तुम छत के ऊपर है ना, ठीक है? अरे अरे ये क्या, यहाँ तो पिजड़ा है। अरे अरे पिजड़े के अंदर में एक एलिफेंट है और एक लायन है, दो जंगली जानवर है। पिजड़े को किसने लटका दिया ऊपर पे? अरे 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 हम इसे काट के नीचे नमाएंगे। चल चल इसे गिराते हैं नीचे। 1 2 3। वाओ हे। चलो हम पिजड़े को यहीं पर रखते हैं, चिंटू के घर के बगल पे। ये सारा जानवर चिंटू का है, हम इसे यहीं पर रख देते हैं। एलिफेंट, वाओ एलिफेंट चिल्ला रहा है यहाँ पर। एलिफेंट को भी हम नीचे नमाएंगे। अरे अरे एलिफेंट को काटने से ये टूट सकता है, मर सकता है, हम इसे खोल के नमाएंगे। चलो हम खोलते हैं। खुल जा खुल जा खुल जा। अरे खुल जा। अरे वाह बहुत बढ़िया। अरे खुल जा, एलिफेंट नहीं खुल रहा है बच्चों, ये क्या हो गया? अरे खुल गया खुल गया खुल गया। अरे वाह ये नीचे आ गया। तो एलिफेंट को हम ओपन कर देते हैं। ऑन हो जा तू। चलो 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 एलिफेंट चला जंगल की ओर, चलो चलो। अरे चलो इधर चलो, इधर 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 इधर। अरे वाह बहुत बढ़िया, कितना प्यारा सा एलिफेंट है। चलो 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 तुम यहाँ पर है ना, ठीक है? चिंटू के घर पे। अरे वाह बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। एलिफेंट को हम चिंटू के घर पे रख दिए और देखते हैं। अरे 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 ये क्या, यहाँ पर तो रिमोट कंट्रोल कार है, हम इसे भी करके नीचे नमाएंगे, चलाएंगे। कितना प्यारा सा है। ओहो अरे साथ में पुलिस कार भी गिर गया। नो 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 पुलिस कार, अरे ये कैसे गिर गया? हमने काटे थे नहीं। चलो चलो इसे खोल के हम यहाँ से चला करके वहाँ दूर ले जाएंगे। चलो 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 चलो। अरे वाह पुलिस कार आवाज भी करता है। वाह हम इसे यहाँ पर देते हैं। अरे वाह बहुत बढ़िया, रिमोट कंट्रोल कार। वाह अरे अरे यहाँ पे रस्सी बंधा हुआ है, इसे हम काटेंगे अभी तुरंत। वाह रिमोट कंट्रोल कार। वाह चलो चलो सीधा हो, सीधा सीधा हो जा। ओह चलो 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 चलो। हो तो डांस कर रहा है, गोल गोल घूम रहा है। वाह नो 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 नो। चलो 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 तुम चिंटू घर पे रहना, तुम्हें दूर मत जाना कहीं, चलो तुम यहीं पर रहो। वाह और देखते हैं। अरे अरे घोड़ा कहाँ पर चिल्ला रहा है? अरे अरे घोड़ा तुम नीचे आ जाओ, तुम नीचे आना नीचे। अरे वाह घोड़ा बच गया। घोड़े को हम एलिफेंट के बगल पर रख देते हैं। दोनों दोस्त है, तुम दोनों यहीं पर रहना। अरे अरे इतना प्यारा सा ट्रैक्टर किसने लटकाया है? जिसने भी लटकाया हम उसे मार दिए हैं और उसे नीचे काट के हम नीचे गिराने वाले हैं। 1 2 3। वाह ट्रैक्टर को बचा लिया हम। अरे वाह कितना प्यारा सा ट्रैक्टर है। चले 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 तुम यहीं पर रहना चिंटू के घर पे। वाह अरे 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 सीएनजी ऑटो रिक्शा। अरे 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 इसे किसने लटकाया है? अरे वाह चलो चलो हम इसे नीचे नमाएंगे, हम इसे ऊपर से खोल देते हैं। 1 2 3। अरे वाह बच गया सीएनजी ऑटो रिक्शा। चल चलो तुम यहीं पर रहना, हम तुम्हें चला के देखते हैं एक बार। अरे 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 तो बहुत स्पीड भागता है, तुम यहीं पर रहना। अरे वाह बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। अरे अरे महिंद्रा थार, इसे किसने लटकाया है? अरे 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 इसे तो हल्क लटकाया था। अरे अरे कोई बात नहीं, हम इसे नीचे नमाएंगे, हम इसे काट देते हैं। चलो 1 2 3। वाह कितना प्यारा सा थार है हमारा। चलो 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 तुम यहीं पर रहना, चलो यहीं पर रह तुम। अरे अरे बतख चिल्ला रही है। अरे अरे यहाँ पर बतख भी है, कोई बात नहीं हम बतख को नीचे नमाएंगे। चलो हम काटते हैं। 1 2 3। वाह बतख भी बच गया हमारा। कितना प्यारी सी बतख है, तो चिल्लाती भी है। हो चलो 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 तुम गाड़ी के ऊपर में रहना, ठीक है? वाह अरे अरे ट्रैक्टर भी है। नो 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 इसे तो टूट जाएगा ये, इसे खोलने से हम खोल के नीचे नमाएंगे। चलो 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 आजा आजा आजा। अरे भाई साहब ये तो आ ही नहीं रहा है। अरे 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 आ गया। वाह कितना प्यारा सा ट्रैक्टर है। चलो चलो हम ट्रैक्टर को यहाँ पर रख देते हैं। अरे वाह बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। अरे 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 ये तो इंजन है ट्रैक्टर का, ये कैसे आ गया यहाँ पर? अरे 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 इसे भी लटका दिया है, इसे भी हम काट के गिराएंगे नीचे। 1 2 3। वाह
ट्रैक्टर का इंजन कितना प्यारा है, कितना शानदार, कितना गंदार है। वाह, तुम यहीं पर रहना ट्रैक्टर इंजन, तुम कहीं दूर मत जाना। अरे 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 चिंटू रो रहा है। अरे भाई साहब, चिंटू को किसने लटकाया था? हल्क यहाँ पर बैठा था, शायद चिंटू को इसी ने लटकाया है। चलो चलो हम चिंटू को खोल के नीचे मारते हैं। आजा आजा, आ गया। कितना प्यार सा चिंटू है। तुम्हारा गाड़ी सब हम यहाँ पर ला चुके हैं, तुम भी गाड़ी के ऊपर बैठ जाना, ठीक है? नीचे मत नमना। अरे अरे अरे, ग्रीन कलर का कार किसने लटकाया है? अरे अरे अरे, चलो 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 हम इसे ऊपर से खोल देते हैं। एक कार टूट सकता है, इसका पहिया भी नहीं है वो, ये तो बहुत गलत हुआ। चलो चलो हम इसे नीचे नमा देते हैं। तुम यहाँ पर जाओ, वहाँ पर जाओ। अरे वाह, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। अरे अरे, एलिफेंट का बच्चा है ये तो। अरे अरे अरे, एलिफेंट का बच्चा को किसने लटकाया है? अरे अरे अरे, इसे भी खोल के नीचे नमाना होगा आराम से। एलिफेंट का बच्चा मर सकता है नीचे गिर गिर के। अरे वाह, ये तो बच गया। चलो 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 चलो, मम्मी के पास आ जाओ एलिफेंट का बच्चा तुम। अरे वाह, बहुत बढ़िया। अरे अरे, गिलहरी, गिलहरी को हम, अरे गिलहरी तो रो रही है। अरे अरे, देख लीजिए कैसे रो रही है गिलहरी। इसे हम काट के नीचे नमाएंगे। चलो नीचे नीचे जा, नीचे आ जा। अरे वाह, बहुत बढ़िया, गिलहरी बच चुकी है। चलो चलो गिलहरी को हम यहाँ पर रख देते हैं। अरे अरे, तुम पलट कैसे गए? तुम यहीं पर रहना। अरे अरे, यहाँ पर तो गन भी है। अरे वाह, बहुत बढ़िया, गन को भी यहाँ पर रख देते हैं। अरे अरे, ट्रेन, अरे भाई साहब ये तो ट्रेन है। ट्रेन यहाँ पर भी एगो है, कितनी प्यारी सी ट्रेन, इसका एगो पहिया भी नहीं है। चल चलो कोई बात नहीं, हम इसे काट के नीचे नमाते हैं। 1 2 3, हो बच गई ट्रेन हमारी। वाह, प्यारा सा ट्रेन है। ला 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 ला, चल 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 चलो चलो, ट्रेन को हम यहाँ पर रख देते हैं। अरे वाह, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। यहाँ पर और भी एक गिलहरी है। अरे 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 अरे, गिलहरी, चल चल चलो हम तुम्हें नीचे नमाते हैं। चलो चलो ऊपर से खोलते हैं। अरे वाह, बहुत बढ़िया, गिलहरी को हम नीचे नमा दिए। दो गिलहरी है, एक रेड कलर, एक ब्लू कलर की। वाह, पुलिस कार है। ओ नो नो नो, पुलिस कार को तो एक नमाए, उधर एक यहाँ पर भी है। चलो हम इसे काटते हैं। 1 2 3, हो पुलिस कार गिर गया। चलो चलो पुलिस कार, चलो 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 चलो, यहाँ पर रहो। अरे वाह, बहुत बढ़िया। अरे डंपर भी है यहाँ पर। अरे भाई साहब, इतना इसका प्यारा सा डंपर है, किसने लटकाया है? हम डंपर को भी नीचे नमाएंगे। अरे अरे, ये टूट सकता है, हम इसे खोल के नीचे नमाएंगे। अरे वाह, अरे नीचे जा, नहीं आया, ये तो नहीं आ सकता, हम इसे काट के ही नीचे नमाएंगे। ओहो हो, तो गिर गया। वाह, कितना प्यारा सा डंपर है, इसका ट्रॉली भी ऊपर होता है। चलो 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 चलो, सारा को हम डंपर पे लेते हैं। अरे वाह, चलो हल्क तुम भी बैठ जाओ, और सुपरमैन तुम भी आ जाओ, और स्पाइडरमैन तुम भी बैठो, और कैप्टन अमेरिका, अरे तो बहुत बदमाश था, और तुम भी बैठ जाओ। अरे वाह, चलो चलो चलो, नो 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 नो, एक गिरने वाला था। चलो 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 चलो, जल्दी से वीडियो को लाइक करो, चैनल सब्सक्राइब करो। टाटा बाय बाय, नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। बाय।